जिनके साथ ये घटनाएं घटी उसकी वास्तविकता उन्हीं तक सीमित है। भूत प्रेतों और अपसामान्य विषयों के होने पर चैनल कोई दावा नहीं करता और न ही प्रोत्साहन करता है, बस एक दावा करता है और वो है डर। यह बात उन दिनों की है जब मैं सहारनपुर से रजवाड़ों के प्रदेश राजस्थान जा रहा था अपने ऑफिस के काम से। मुझे मॉर्निंग में ही जल्दी पहुंचना था, तो इसलिए मैं रात को 10 बजे ही राजस्थान के लिए निकल पड़ा, और वो भी अपनी गाड़ी से अकेला। गुड़गांव पार करने के बाद मैंने जल्द से जल्द पहुंचने के लिए राजस्थान जाने वाला एक शॉर्टकट रास्ता लेने की सोची और उस रास्ते पर चल दिया। लगभग 90 किलोमीटर चलने के बाद उस रास्ते पर लाइट नहीं जल रही थी और मुझे गाड़ी चलाने में खासा परेशानी हो रही थी। मुझे कुछ साफ नज़र नहीं आ रहा था और रास्ता भी काफ़ी ख़राब था। कुछ 5 किलोमीटर चलने के बाद मुझे सामने रास्ते में कोई नज़र आ रहा था। उसने मेरी गाड़ी की ओर रुकने का इशारा किया। मैंने अपनी गाड़ी रोक दी। मैंने देखा कि वो एक औरत थी और जिसने मुझे कहा कि क्या आप मुझे मेरे गांव में छोड़ सकते हो, जो कि आपके आगे नज़दीक ही है। मैंने पूछा कि आपका गांव कितनी दूर है, तो उसने कहा कि कुछ ही दूर है। तो मैंने उसे लिफ्ट दे दी। हम कुछ ही दूर चले होंगे कि उसने मुझे कहा कि आप कहाँ जा रहे हो। तो मैंने कहा कि मैं राजस्थान जा रहा हूँ, मैं अपने किसी काम से, और मैं सहारनपुर में रहता हूँ। मैंने उसका नाम पूछा तो उसने अपना नाम मोनिका बताया। मैंने कहा कि आप इतनी रात को यहाँ क्या कर रही हो। तो उसने बताया कि मैं घर आने के लिए निकली थी और रास्ते में बस खराब हो जाने के कारण मैंने एक छोटा रास्ता पकड़ लिया, लेकिन मुझे बिल्कुल नहीं पता था कि यहाँ पर कोई भी नहीं मिलता है। इसलिए मैंने जब आपको देखा तो लिफ्ट मांग ली आपसे। हमें चलते हुए लगभग आधा घंटा हो चुका था, लेकिन उसका गांव अभी तक नहीं आया था। मैंने पूछा कि आपका गांव कितनी दूर है, तो उसने कहा कि बस थोड़ी ही दूर है। मैं समझा कि शायद नज़दीक ही होगा, लेकिन जब एक और आधा घंटा हो गया तो मैं अब सोचने लगा कि ना तो रास्ता ख़त्म हो रहा है और ना ही इसका गांव भी आ रहा है। आखिर बात क्या है कि तभी मेरी गाड़ी अचानक से रुक गई। मैंने कहा कि आप अंदर ही बैठे, मैं गाड़ी देखता हूँ कि क्या हुआ है। मैंने गाड़ी से उतर कर देखा कि कुछ देर बाद जब मैंने बोनट को नीचे करता हूँ तो देखा कि वो महिला गाड़ी में नहीं थी। तो मैंने उनके नाम से आवाज़ लगाई, लेकिन कोई भी नहीं बोल रहा था। मुझे लगा कि शायद कुछ गड़बड़ है और मैं गाड़ी को स्टार्ट करने लगा। गाड़ी स्टार्ट हो चुकी थी और जैसे ही मैं कुछ दूर चला तो अचानक से एक गांव नजर आया। वहां पर खड़े एक आदमी ने मुझसे पूछा कि क्या आपने कोई महिला देखी है क्या। उसने मुझसे पूछा कौन सी महिला। मैंने तो नहीं देखी। उसने कहा कि क्या वो नीले रंग की साड़ी में थी। तो मैंने कहा कि हाँ। तब उसने मुझे बताया कि वो जिंदा नहीं बल्कि एक भटकती आत्मा थी जो बहुत साल पहले मर गई थी। अब वो वीराने में भटकती रहती है। तो दोस्तों, आपको ये स्टोरी कैसी लगी हमें कमेंट के जरिए जरूर बताएं। अगर आपको स्टोरी पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और अगर आप ऐसी वीडियो और देखना चाहते हैं तो हमारे साइबर एबल यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें, क्योंकि हम ऐसी रहस्यमयी और भूतिया कहानियाँ लाते रहते हैं। और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।